काश मैं तुम्हें बता सकता मैं तुम्हें कितना चाहता हूँ। आज हम आपको सिखाएंगे ग्रीन स्क्रीन इफेक्ट में वीडियो बनाना। आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा काइनमास्टर, या आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। आप जिस फोटो भी बनाना चाहते हो यहाँ से मीडिया में एक फोटो ले लीजिए। मैं जैसे कि ले लेता हूँ, इसे इतना लॉन्ग कर लीजिए जिससे कि मैं 28 सेकंड का कर लेता हूँ, और आप जितना भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। ये चाहे क्रॉप पे क्लिक करके जूम करें, थोड़ा सा सेट कर, ये मैंने यहाँ कर लिया। ओके, अब आप इसके जाइए, इसे डुप्लीकेट कर दीजिए। डुप्लीकेट का ऑप्शन दिख रहा है, इसे करके फिर इसे जूम करिए। ये मैं कर देता हूँ, इसे जूम इतना कर लीजिएगा ये ब्लिंक के साथ साथ रेमिक्स के साथ साथ चले। ये हो गया, सॉरी ये हाथ से छोड़िए, ये कर दीजिएगा। ये हो गया। अब आप जाइए, ब्लिंक स्लो दिख रहा है, आप जाइए कलर एडजस्टमेंट में, कोई कलर एडजस्टमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, इसमें जाकर आपसे 37, सॉरी मेरा काइनमास्टर काम नहीं कर दिया। ये आप ये कलर एडजस्टमेंट में जाकर से कर दीजिए 32, और आपकी मर्जी है जैसे भी आप कलर करना चाहते हो। जाऊँगा कलर फिल्टर में जाके ये कर दीजिए। ओके, बस ये देखिए हो गया। और आप जाइए, अब ग्रीन स्क्रीन ले लीजिए। पहले मैं इसे टिक लेनी पड़ेगी, फिर इसे क्रॉप कर दीजिएगा। इसे क्रॉप कर देगा, यहाँ सेट कर लीजिए, और इसे क्रॉप कर देगा। ऐसा क्रॉप कर दीजिए। ये हो गया सेट। और इसे जहाँ सेट करना चाहते हो वहाँ सेट कर लीजिए। अब आप लीजिए ग्रीन स्क्रीन, से भी इतना आप जाइए लायर का ऑप्शन है, इफेक्ट ग्रीन स्क्रीन ले लीजिए। इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, और वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। ये पहले आप इसे जूम कर लीजिए, सेट कर लीजिए क्रॉप करके। आप जाइएगा राइट करके, यहाँ तुम्हें क्रोम के एक ऑप्शन दिख रहा है, ये रहा, इसे एनेबल कर दीजिए। ये आपका हो गया। और जाइए, इसे थोड़ा सा जूम के साइज का करके सेट कर दीजिएगा। और इसे स्टार्ट कर दीजिए। ये आपकी वीडियो तैयार हो गई है। बस इसमें रह गया म्यूज़िक। जाके आप अपना म्यूज़िक ले लीजिए, जो भी आपका म्यूज़िक हो। ले लेता हूँ ये वाला, तो मैं इसे सेट कर लेता हूँ। ये आप क्या हो गया, ये हो गया आपका तैयार। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी वीडियो चाहिए। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, और साथ में बेल आइकन को प्रेस